ग्राम सदमा जारा में परसाटोली के मेन रोड, सदमा से परसाटोली जाने वाला मेन रोड है। उसमें सदमा जारा राजाराम महतो के घर के सामने एक पुलिया था, वो धंस गया है। हम लोग बहुत बड़ा समस्या हो गया। इस क्षेत्र से आने जाने के लिए लेबर गाड़ी, मजदूर जितना जाने वाला के लिए बड़ी समस्या हो गया है। एक टेम्पू तक नहीं पार हो रहा है, मात्र मोटरसाइकिल भी पार होता है। इसके लिए थोड़ा सा ध्यान देते हुए हम इस वीडियो को पोस्ट कर दे रहे हैं विधायक महोदय के ग्रुप में।